उच्च वोल्टेज बिजली आराम कर रहे पक्षियों को क्यों नहीं मार सकती, जबकि यह मनुष्यों के लिए खतरनाक और जानलेवा है। आज हम बिजली के झटके के कारणों और परिणामों के बारे में बात करते हैं। सामान्य 3 चरण 4 तार विद्युत वितरण प्रणाली जनरेटर की 3 वाइंडिंग से उत्पन्न होती है, जो 120 डिग्री के कोण पर वितरित होती है। सैद्धांतिक रूप से 3 वाइंडिंग के लिए 6 तारों की आवश्यकता होती है, लेकिन व्यवहार में 3 वाइंडिंग के एक छोर को स्टार कनेक्शन के माध्यम से एक तटस्थ बिंदु में जोड़ा जाता है और 4 तारों को बाहर निकाला जाता है, अर्थात 3 चरण तार और एक तटस्थ तार। जब हम कहते हैं कि न्यूट्रल तार लोगों को विद्युतीकृत नहीं करता है, तो हमारा मतलब है कि न्यूट्रल तार से एक तार जमीन तक ले जाया जाता है।